हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो हियर इज़ आवर न्यू प्रोजेक्ट जो कि है एक 6x6 मॉन्स्टर ट्रक, जिसको मैंने मॉडिफाई किया है। ये इधर आप 3D प्रिंटेड सारे एक्सल है। ये पहले 4x2 में आता था, अब मैंने 6x6 में कन्वर्ट किया है। ये शॉक एब्जॉर्बर आपको ऑनलाइन वेबसाइट से मिल जाएंगे। और ये जो मैंने जितना भी इसका ये कराया है, ये JLC PCB से मैंने 3D प्रिंट करवाया है। इसका देख सकते हैं मैकेनिज़्म कैसा है। और इसमें मैंने ये ज़्यादातर में या कैमरा फिट होता है, नाइट में शूट करता है। तो ये इसका मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत ही ज़्यादा ब्राइट है, फ्लैश ये देख सकते हैं। ये वाइट में आ गई। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय।